श्री वाहिगुरु साहिब जी, सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी, दंडौत बंदन अनेक बार सकलां समर्थ डोलन ते रखो प्रभु नानक दे कर हाथ ज्ञान अंजन गुरदिया अज्ञान अंधेर बनास हर कृपा ते संत भेटिया नानक मन परगास सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी हर जुग जुग भगत उपाया पैच रखदा आया राम राजे हर नाखस दुष्ट हर मारिया लाद तराया लाद तराया अहंकारियां निंदकां पिठ दे नाम दियो मुख लाया जन नानक ऐसा हर सेविया अंत लए छुड़ाया जन नानक ऐसा हर सेविया अंत लए छुड़ाया वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह परम सत्कार योग गुरु रूप साध संगत जी आप जी ने चौथे पातशाह चौथे नानक श्री गुरु रामदास जी महाराज की रचना आसा महला चौथा छंत कर चौथा विचों चौबीवें अते आखरी छंत का पाठ सरवण किया है। इस रचना का जो छेवां ते आखरी शब्द है उस विच ए चौथा छंत है। इस तरह इस बाणी की संपूर्णता इस छंत दे नाल होंदी है। आसा दी वार दे कीर्तन समय ये छंत आसा दी वार दी आखरी चौबीवीं पौड़ी अते उस तो पहला आए श्लोकां दे आरंभ विच इस दा गायन किया जाता है। हर जुग जुग भगत उपाया जिस वेले राखी सिंह पढ़ते हैं तो यह इस गल का संकेत होंदा है कि हुण आसा दी वार दी समाप्ति हो रही। सतगुरु जी ने इस छंत विच
ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਯੁੱਗਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਬਣਿਆ ਹੈ ਆਪਣੇ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਉਂਦਾ ਆਇਆ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਭਗਤ ਨੂੰ ਸੰਕਟ ਆਇਆ ਹੈ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੇ ਆਪ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੋ ਕੇ ਉਸਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਸਦੀ ਮਾਨ ਅਤੇ ਮਰਿਆਦਾ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਭਗਤ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਸ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਰਹੇ ਹਰ ਯੁੱਗ ਯੁੱਗ ਭਗਤ ਉਪਾਇਆ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਹਰੀ ਨੇ ਯੁਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਨਮ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਰਾਖੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਮਾੜੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਤੰਗ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਭਗਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਪੈਜ ਰੱਖਦਾ ਆਇਆ ਰਾਮ ਰਾਜੇ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਹੇ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਰਾਜੇ ਤੁਸੀਂ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਉਂਦੇ ਆਏ ਹੋ ਰਾਖੀ ਕਰਦੇ ਆਏ ਹਰ ਨਾਖਸ ਦੁਸ਼ਟ ਹਰ ਮਾਰਿਆ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਤਰਾਇਆ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਪੌਰਾਣਿਕ ਜੋ ਕਥਾ ਹੈ ਉਸਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ ਹਰਨਾਖਸ਼ ਇੱਕ ਦੈਂਤ ਰਾਜਾ ਸੀ ਜਿਸ ਬਾਰੇ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਕਿ ਉਸਨੇ ਸ਼ਿਵ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਵਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਉਸਦੀ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਨਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਨਾ ਜਲ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆਕਾਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਥਾਂ ਤੇ ਉਹਦੀ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇਹ ਵਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਅਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਸਨੇ ਆਪਣੇ ਰਾਜ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹੁਣ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜਪੋ ਸਭ ਥਾਂ ਤੇ ਹਰਨਾਖਸ਼ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਇਹ ਹੰਕਾਰ ਹੰਕਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਹਰਨਾਖਸ਼ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਅਜੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਹੀ ਸੀ ਉਸਨੂੰ ਕੁਝ ਅਜਿਹੇ ਅਨੁਭਵ ਹੋਏ ਜਿਸ ਤੋਂ ਉਹਦਾ ਯਕੀਨ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਅਸਲ ਚੀਜ਼ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਆਪਣੇ ਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਹੈ ਅਤੇ ਗਲਤ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਜਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਨੇ ਚਾਰ ਚੁਫੇਰੇ ਇਹ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾ ਜਪੋ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪੋ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪੋ ਜਦੋਂ ਹਰਨਾਖਸ਼ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਗੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਪਾਠਸ਼ਾਲਾ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਾਗੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜੇ ਕਸ਼ਟ ਆਏ ਉਸਨੂੰ ਅੱਗ ਵਿੱਚ ਸਾੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਉਸਨੂੰ ਹੋਰ ਅਨੇਕ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਤਸੀਹੇ ਦਿੱਤੇ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਮਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਪਹਾੜ ਤੋਂ ਡੇਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਪਰ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਦਾ ਵਾਲ ਵਿਗੜ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ
पुराणिक कथा यह कहती है कि जिस वेले दैंत पिता बड़ा ही क्रोध विच आके प्रहलाद नूं मारन ते तुल पिया तो उसने एक लोहे का खंभा बहुत ही गर्म तपा दिता ते प्रहलाद नूं हुक्म किया कि इस नूं जब्बी पाल। उसका ख्याल से कि गर्म लोहे दे नाल इह चंबड़ के मर जाएगा। कथा यह कहती है कि प्रहलाद ने नजर मारी प्रभु अगे अरदास की तो उसनों नजर आया कि खंभे ते एक कीड़ी तुरी जा रही। उसका निश्चा हो पक्का हो गया कि जे कीड़ी तुरी जा रही है ये प्रभु की बख्शिश है, उन्हें उस खंभे नूं जब्बी पा ली और उसनों कुछ नहीं हो गया। प्रहलाद की घटना पूरी हुई। कथा अनुसार उस थंभ दे विच्चों परमात्मा ने नरसिंह रूप धारण करके जन्म लिया। नरसिंह रूप धारण करके अवतार धारण किया अपने नौहां दे नाल उस दैत का राक्षस का संघार कर दिता, खत्म कर दिता। चार चफेरे प्रभु के नाम की जय जयकार होने लगी। इस तरह अहंकारी दैत मर गया। प्रहलाद की इज्जत बच गई। प्रहलाद की बड़ी भारी पुस्तती हुई। इस तरह संसार के प्रहलाद भगत के रूप के उजागर होया जिदा उस प्रभु के नाल अटुट निश्चा रहा। इस कथा का जिक्र करके महाराज जी दस रहे ने हर नाखस दुष्ट हर मारिया प्रहलाद तराया। महाराज जी दसते ने कि भगतां ते इस तरह राखी करता है जिवें पुराण कथावां विच प्रहलाद ते हर राक्षस की कथा का जिक्र आया है। इस तरह दूसरी मिसाल भगत नामदेव जी की दे रहे हैं। नामदेव जी बड़े प्रसिद्ध भगत हुए हैं जो 13वीं सदी के अखीर विच हुए हैं अते काफ़ी लंबा समा 80 साल के करीब उन्होंने जीवन जीविया है। भारत की महाराष्ट्र स्टेट विच उन्हों का जन्म है। भगत जी की बाणी श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के विच दर्ज है। इन बारे ये कहानी मशहूर है कि जो ये अपने पिंड के ठाकुर द्वारे विच प्रभु की भगती करने वास्ते गए तो जात अपमानी पंडितां ने ब्राह्मणा ने इन्हां नूं धक्के मार के अपने मंदिर चों बाहर कढ़ दिता कि यह छोटी जात का छीबा है ते भगती करन दा अधिकार केवल ब्राह्मण नूं है, उच्ची जात वालिआं नूं। भगत नामदेव जी मंदिर दे पिछले पासे बैठ के प्रभु की उस्तुत गायन करन लग पए। तो जो कथा है वो ये कहती है कि जिस वेले भगत नामदेव जी प्रभु का कीर्तन कर रहे सन तो मंदिर का दरवाजा घूम गया। जिस पासे भगत जी बैठे सन मंदिर के दरवाजे उस पासे घूम गए। भगत नामदेव जी ने अपने शब्द विच इस घटना का जिक्र भी किया हस्त खेल तेरे द्योरे आया भगत करत नामा पकड़ उठाया हिन्नरी जात मेरे जादम राया छिपे के जन्म का एक उपाय लै कमली चलियो पलटाए दिवरे पाछे बैठा जाए ज्यों ज्यों नामा हर गुण उचरे भगत जना का त्योरा फिर। सतगुरु जी
इस कहानी वाल संकेत करके दस रहे हैं कि अपने भगतों नूं उन्हां दे प्यार नूं मुख रख के परमात्मा हमेशा ही उन्हां दा ध्यान रखता है। हंकारियां निंदकां पिठ दे उन्हां जात अभिमानियां ब्राह्मणां नूं हंकारियां नूं प्रभु ने पिठ दिखाई। नाम देओ मुख लाया अते नाम देव अपने सन्मुख कर ले। जन नानक ऐसा हर सेविया महाराज जी कहते हैं कि मैं ऐसे हरि ओदा सिमरन करता हाँ जिहड़ा भगतां दी राखी करता है पैर रखता है। जन नानक ऐसा हर सेविया अंत लए छुड़ाया। अंतम समय सानू सारे कष्टों तो मुक्त करेगा, आखिरकार साड़ी रखिया लई ओह पहुंचेगा अते सानू मुक्त अवस्था दी उहदे तों प्राप्ति होएगी। इस करके असीं भगत बन के पूरे निश्चय दे नाल उहदे नाल जुड़ना है। सत्संगत इस छंद दा पाठ अते विवेचन करन उपरंत असी आसा जी की वार की जो आखिरी पौड़ी है श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के पन्ना 475 से समाप्ति है पौड़ी अते इस तो पहले आए श्लोकों का चिंतन करने का यतन कर रहे हैं। श्लोक महला पहला श्री गुरु नानक देव जी महाराज का श्लोक है। महाराज जी फरमा रहे हैं आपे पांडे साजन आपे पूर्ण दे। पांडा पांडा बर्तन नूं कहिंदे ने पर बाणी विच महाराज जी ने मनुख दे शरीर नूं पांडा कहा है। पांडा अच्छा सोए जो तुद पाप सी कोई शरीर चंगा जो तेन चंगा लगे। पांडा अतमलीन तोता अच्छा ना होए सी इस शरीर रूपी जो बर्तन है इन्ना मलीन है मैला है ये मनुख अपने आप धो नहीं सकता। मैले अच्छे का विचार आप वरताए सी वो आप समझाता है कि मैला इस चंगा किवें बनाया जाता है। पांडा तोए बैस तोप देवो तौ तू देखो जाओ इस शरीर को किस तरह पवित्र बनाना है सतगुरु जी आप दसते हैं। सो इतने पांडा शब्द वरत के वो इस संसार विच रह रहे मनुखां की गल कर रहे हैं। आपे पांडे साजे ने ओ प्रभु आप शरीर रूपी पांड्या की सृजना करता है इन्हों बना है। आपे पूरन दे और इन्हों संपूर्ण भी कोई करता है इन्हों के वस्तुओं भी कोई पाँगा है किड़े पांडे में किड़ी वस्तु पानी है ये वो आप ही करता है। इकनी दुध समाई है असी घर में बर्तन वरतते हाँ एक बर्तन वो होंगे ने जिन्हों में असं दुध पा के रख लें संभाल के रखते हाँ एक वो होंगे ने जिन्हों हर वेले अग दे उत्ते चाड़ के रखते हैं चुल्हे दे उत्ते पै लेंगे अग का कष्ट सहते रहते। इस तरह ही इस संसार में भी दो तरह के जीव हैं एक तो सहज का जीवन बतीत करते हैं चंगे पासे लगते ने दुध नाल जुड़ते ने एक वो शरीर हैं वो मनुख हैं जिहड़े अग दे नाल जुड़ते ने विशेषां ते विकारां दी अग्नि विच हमेशा चलते रहते हैं। सो महाराज मिसाल दे रहे हैं इकनी दुध समाई है एक पांडे वो हैं जिन्हां विच दुध हुंदा है एक चुल्हे रहन चढ़े
एक हर वेले चुल्हे ते चढ़े रहिंदे ने, एक सुखी रहिंदे ने, नाम ते सिमरन करदे ने, चंगे पासे लगदे ने, एक ओह ने जो माया पदार्थां विच जुड़ के हर वेले कष्ट भोगदे रहिंदे ने। एक निहाली पैसवन संसार विच इस तरह दे मनुख भी हन, एक ओह हन निहाली। निहाली कहते हैं रजाई, रजाइया ते तुलाइया सुंदर बिस्तरे लैके सुते पे। एक निहाली पै सबन वधिया बिस्तरिया में सुते पे। एक ओ भी ने जिहड़े उन्हां दे कोल खलो के उन्हां दी सेवा कर रहे ने, कोई पखा चल रहा है, कोई होर उन्हां दे पैर पुट रहा है। दो तरह का संसार है, एक ते आराम भोग रहे ने, एक कष्ट भोग रहे ने। एक निहाली पैसवन एक उपर रहन खड़े, इत्थे भी इशारा इसे गल वल है, एक ते चंगे पासे लग के सुख भोग रहे ने, एक दूजे पासे कष्ट भोग रहे ने। यह सारा संसार इस तरह चल रहा है। तिन्ना सवारे नानका, महाराज जी कहते हैं कि ओ प्रभु उन्होंने सवारदा है, चंगे बनाउंदा है, जिन्हां ते ओदी मेहर की नजर होंदी है। जिनको नदर करे, जिन्हां ते बख्शिश होंदी है, ओ दुध वाले भांडे बनते हैं। जिन्हां ते बख्शिश होंदी है, ओ रजाइयां तुलाइयां विच बैठते हैं। जिन्हां ते बख्शिश नहीं होंदी, ओ कष्ट भोगते हैं। इस करके महाराज जी कहते कि असी हर वेले यह अरदास करिए कि हे प्रभु साढ़े ते मेहर की नज़र रख, सानू अपने नाम ते सिमरन का सुख दे, सानू माड़े पासे जाण का अवसर ना दे, ताकि माड़े पासे वल जाके सानू कष्ट ना भोगने पै। तिन्ना सवारे नानका जिनको नदर करे, महला दूजा। दूजे पातशाह श्री गुरु अंगद देव जी महाराज का श्लोक है, आपे साजे करे आप जाई बिरखे आप। महाराज जी कहते ने आपे साजे, आप ही सृष्टि नूं साजदा है, आप ही बनाउंदा है, करे आप ही करन वाला है। सब कुछ जिन्नी कार होई है, संसार बने, उहदा कीता होया। आपे साजे करे आप जाई मने पैदा कीती हुई इह सृष्टि, उहदी जाई है, उहदी उत्पत्ति है। जाई फिर रखे आप, इसनूं जन्म दे के पैदा करके इहदी राखी भी आप करदा है, इहदी रखिया भी आप करदा है। तिस विच जंत उपाय कै, इस सृष्टि विच उन अनेक प्रकार दे जंत पैदा करते, जीव जंत अनेक ही किस्मां दे जीव पैदा कर, अते पैदा करके देखै थाप उथाप, वेखदा रहिंदा है, थापदा भी है, पैदा भी करता है, उथाप खत्म भी करता है। ये जो जन्म ते मरण की खेड है, ये उसी ने बनाई हुई। किसनो कहिए नानका, सब किछ आपे आप। नानक जी कहते हैं, सतगुरु जी कह रहे हैं कि सब कुछ उदा ही है, आप ही बनाउन वाला, आप ही टाउन वाला। उहदे विरुद्ध कदे कोई शिकायत करिए, उहदे तो उपर होर कोई शक्ति नहीं है, कोई हस्ती नहीं है। यह सारी उसकी खेड है, जिवें दिल करता है बनाउंदा है, जिवें दिल करता है टाउंदा है, जिवें दिल करता है वह चलाउंदा है। पौड़ी, आखिरी पौड़ी आसा की वार दी, श्री गुरु नानक देव जी महाराज फरमा रहे हैं,
वड्डे कियां वड्डे आईया किछ कहना कहनना जाए। वड्डे मेरे साहिबा गहर कबीरा गुणी गे, प्रभु तो बहुत वड्डा है, तेरे गुण भी अनेक हैं, तेरिया वड्याईया भी बड़िया। वड्डे कियां वड्डे आईया उस वाहिगुरु दे जो सब तो वड्डा है, ओदियां वड्याईया भी बड़िया हैं। किछ कहना कहन न जाए, मर्ज कहते कि जे मैं बयान करा तो मेरे को बयान नहीं हो सकता, कोई भी बयान नहीं कर सकता, कुछ भी ओदियां वड्याईया दा कोई भी व्यक्ति कोई भी जीव वर्णन नहीं कर सकता, ओदे विच इन्नी वड्याईया। सो करता असीं इन्ना कह सकते हैं कि वह करता है, करता पुरख है, संसार नूं बनाउण वाला है। कादर कादर जिहड़ा कुदरत नूं बनाउंदा है वह कादर है। करीम जिहड़ा मेहर करता है बख्शिश करता है वह करीम है। वह करता है वह कादर है वह करीम है। की करता है दे जिया रिजक संबाहे, ओ जितने भी जीव संसार ते पैदा किते ने उन्होंने रोटी ते रोजी भेजता है, संबाहे भेजना सारिया नू आहार दिंदा है। जल मैं जंत उपायन तिना भी रोजी ने, सारे संसार की सारे जीवन की संभाल करता है। साई कार कमावनी तुर छोड़ी तिन्ने पाए, मर्ज कहते ने कि जीव इस संसार विच ओही कार करते ने, उन्होंने ओही कार करनी चाहिए है। तुर छोड़ी तिन्ने पाए, जिहड़ी कार तुर तो उन्होंने अंदर उन्हें पा छड़ी है, जो उसने हुक्म किया है उसके अनुसार ही सारे जीव इस संसार के विच कार कर रहे हैं। आप अपनी कमी लगे हो। नानक की बाहरी होर दूजी नहीं जाए, मर्ज कहते हैं कि उस एक प्रभु तो बिना, एक ही बाहरी ओदे तो बिना मैनू होर कोई दूजी जाए जाए मैंने थां थां चंगी नहीं लग रही, मैं ओदे आसरे तो बिना होर कोई आसरा चंगा नहीं लग। नानक एक ही बाहरी और दूजी नहीं जाए, सो करे जित सर जाए, सो करे जित सर जाए। जो ओदी रज़ा है जो ओदा हुक्म है ओही ओ करदा है। हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल, ओदा हुक्म ओदी रज़ा भी सब कुछ हुंदा है। और सानू सारे नूं चाहीदा कि ओदे हुक्म अते रज़ा नूं मन्निए, ओदे पाणे विच रहीए, ओदे हुक्म विच रहीए, तां ही असीं इस जीवन नूं वधिया बना सकदे। सुध अखीर दे उत्ते सुध शब्द लिखिया है, ये इस गल दा संकेत है कि श्री गुरु अर्जन देव जी महाराज ने जिस वेले श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज दी रचना कीती है अते भाई गुरदास जी पासों ये सारा ग्रंथ हथी लिखाया है, उस वेले लिखण पिछों महाराज जी आप उसनूं वेख्या करदे सन ते जे कोई गलती होवे ते ठीक कर दिंदे सी, ते जे ठीक होवे सब कुछ अखीर ते सुध लिखदे, सुध सुध दा मतलब ठीक, ये बिल्कुल ठीक है।
ਸੋ ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਮੋਹਰ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਾਣੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅਸ਼ੁੱਧੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਤ ਸੰਗਤ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਬੜੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ ਦੀ ਕਥਾ ਸੰਪੂਰਨ ਹੋਈ ਹੈ। ਦਸ ਕੋਲੋਂ ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਭੁੱਲਾਂ ਅਤੇ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਸਤ ਸੰਗਤ ਬਖਸ਼ਣਹਾਰ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਅਸੀਸਾਂ ਦਿਓ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਮਿਹਰ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਦਾਸ ਹੋਰ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ। ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ ਵਿੱਚ ਅਨੇਕਾਂ ਅਨਮੋਲ ਬਚਨ ਆਏ ਹਨ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਅਨੇਕਾਂ ਉਪਦੇਸ਼ ਹਨ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਕੇਵਲ ਸੁਣ ਕੇ ਤਿਆਗ ਦੇਣੇ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਅਪਣਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਰਾਹੀਂ ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਸੁਧਰ ਸਕੇ, ਵਧੀਆ ਬਣ ਸਕੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਪਣੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਸਕੀਏ, ਜੁੜ ਸਕੀਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ, ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਬਚਨ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਮਾਰਗ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਨਾਮ ਅਤੇ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ।